प्रकृति द्वारा बनाई गई दुनिया की सबसे गजब चीजें। नंबर 1, यह दुनिया का ऐसा पेड़ है जिसमें पिछले 30 वर्षों से ऐसे ही पानी निकल रहा है और यह पानी इतना ज्यादा साफ होता है कि इसको आराम से पिया भी जा सकता है। और सबसे ज्यादा गजब की बात तो यह है कि यह पानी इतना ज्यादा क्वांटिटी में निकलता है जिसकी वजह से यहाँ का पूरा एरिया तालाब के जैसा बना रहता है। नंबर 2, इस आदमी को जंगल में बड़ा अजीब सा पेड़ दिखता है जिसकी जड़ें बिल्कुल गुफाओं के जैसे फैली पड़ी थी। और यह आदमी गुफा जैसी जड़ के अंदर जाता है तो वहां कुछ ऐसा देखने को मिलता है जिसको देखकर मैं भी हैरान था। आखिर कोई भी पेड़ ऐसा कैसे हो सकता है। लेकिन उससे पहले अगर आप भी वीडियो को इंडिया से देख रहे हैं तो एक लाइक जरूर करें। और जब यह आदमी पेड़ के अंदर जाकर देखता है तो यह पेड़ अंदर से बिल्कुल खोखला और उबलते हुए लावे के जैसा लाल होता है।